बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी वीडियो एक प्रियस 1800 सीसी गाड़ी पर है। इस गाड़ी में मसला ये था कि इस गाड़ी का जब ऑटोमेटिक फ़ैन ऑन होता था या एसी ऑन करते थे तो ये आवाज़ आती थी। पहले आप आवाज़ सुन लें, ये देखें इस तरीके की जो है आवाज़ आती थी। तो भाई कह रहे थे कि यार ऐसे लगता है कि जैसे इसके ना इंजन में से आवाज़ है। जब गाड़ी गर्म होती है तो इसके इंजन में से आवाज़ आती है। तो हमें इंजन पे नहीं, हमें सीधा इसके रेडिएटर के फ़ैन के ऊपर शक था कि शायद वो फ़ैन आवाज़ करते हैं। तो इसलिए हम जो है वो इसके फ़ैन खोलेंगे और फ़ैन खोल के चेक करते हैं कि इसमें मसला क्या है। तो ये देखें आवाज़ आपको आ रही है, यही आवाज़ है, ठीक है जी। तो गाड़ी जो है जनाब वो हमने खोल ली है सारी, ठीक है जी। काफ़ी इसकी ना मेहनत करनी पड़ती है, ये रेडिएटर निकालने के लिए सारा कुछ ऊपर से खोलना पड़ता है। तो ये देखें, ठीक है जी। तो ये हमने इसका निकाल लिया है जी, रेडिएटर फ़ैन बाहर दोनों निकाल लिए, इकट्ठे होते हैं। तो ये देखें इसके अंदर ये वाली जो प्ले आपको नज़र आ रही है एक फ़ैन के अंदर, ठीक है जी, इसके अंदर ये देखें कितनी प्ले है। और ये वाला जो है ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी। इसको फ़ैन को आपको यहाँ पे खड़ा करके ये देखें, ठीक है जी, ये कितनी ज़्यादा इसमें प्ले आ चुकी है। ये प्ले बेसिकली इसके जो फिन्स होते हैं ना पर उनमें नहीं है, इसकी मोटर के अंदर लगती है। तो आपको इसकी मोटर निकाल के दिखाता हूँ कि इसकी मोटर में क्या मसला है, ताकि आपकी गाड़ी में कभी ऐसी आवाज़ आए तो आपको पता चल सके। ये देखें, ये इसकी शाफ्ट होती है मोटर की, इसमें दरअसल ना ये बैरिंग और इसके अंदर एक बुश होता है, उसमें प्ले आ चुकी है इस शाफ्ट के बैरिंग और बुश के अंदर, ठीक है। ये देखें ऐसे खटखटाने से कितनी आवाज़ टक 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 की कर रही है। तो यही आवाज़ जो है ये फ़ैन इसके ऊपर आता है तो उसका बैलेंस आउट होता है, जब घूमता है तो वो आवाज़ अंदर आती थी, ठीक है। हमने इसकी ये मोटर चेंज करवा दी है और करके ये हम गाड़ी इसकी स्टार्ट करते हैं। मोटर मिली है जी हमें 2000 रुपये की मार्केट से, ठीक है जी। और बड़ी बेहतरीन मोटर थी, बिल्कुल न्यू कंडीशन की तरह थी, मिली यूज़ ही है लेकिन बेहतरीन थी, ज़बरदस्त थी। तो गाड़ी हमने स्टार्ट कर दी, आवाज़ कोई नहीं है। बाकी आपको बाहर इंजन की तरफ जाके दिखाते हैं कि आवाज़ है या नहीं। तो ये देखें इसके दोनों फ़ैन हमने चला दिए, गाड़ी भी गर्म कर ली थी, एसी इसका ऑन किया है, फ़ैन स्पीड से चल रहे हैं, कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्मूथ है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।